Hello students, I'm here with another video from the chapter of class 7th Science NCERT book. The name of the chapter is Soil. This is chapter number 9th of your science textbook. So before starting today's video, I would like to tell you all that in this chapter till now what all things we have discussed. Okay, so children, we discussed about the word soil, which means that it is a natural resource which is found in the nature, and it also is it is having a very great importance in our life. So what importance is this soil as a resource is having in our life? These were in the field of agriculture. So without soil, we cannot think of agriculture, we cannot think of the crops, we cannot think of the plants. Even the soil is very much important for the life of many animals, many plants, all the plants I must say, and not all the animals, but it is directly or indirectly related. We all are related to the soil. Human beings are also dependent upon the soil completely, because we require oxygen to live, and oxygen is being given by the plants, and the plants are growing in the soil. So directly or indirectly, we are dependent upon the soil, and that is why it becomes a very important natural resource. Okay, so next we talked about what kind of teeming of soil is having in our life. It is that because the soil is directly related to the life forms. Okay, as we saw that what kind of soil samples are there, if the soil samples are present, and what kind of animals, what kind of plants, or the different observations we all have already recorded in the observation table of activity number 9.1. Then secondly, we talked about the soil profile, which means it is the arrangement of the different layers of the soil in which are they have different components, they have different particles present in it. Based upon the soil texture, based upon the soil type, the different layers of the soil is being divided. It is being divided into three major layers, that is topsoil, subsoil, and the bedrocks. Okay, so we saw that in the topsoil, it is rich in humus, it is rich in the clay, it is rich in the different other particles. It could be minerals, it could be small animals are also present, plants, roots are also present. So topsoil is rich in humus, that is why all life forms want to live in that particular layer. Okay, so layers of soil could consist of humus, it could consist of clay, sand, and gravel. On the basis of these components of soil, on the basis of these particles of soil which are present in it, we can divide the soil into three types, that is the topsoil, subsoil, and the bedrocks. Okay, so in topsoil, it consists of the different, in topsoil we have the, it has, how the soil is being formed. We have also discussed about the part of weathering, that weathering is caused by the agents of weathering, where it helps. These weathering agents are helping the soil to be formed, because they are going to crack the rocks, and as the crack is increased inside the rock, it is a place, it becomes a house for different animals, birds, plants, and different other life forms. Okay? Then after that, we can see that there are different, the weathering of rocks, the soil is being formed. Once the soil is being formed, it could be divided into different types. It could be of sandy soil, clay soil, and loamy soil. So we discussed about the types of soil. Okay, so we discussed about the types of. In this, we discussed about sandy soil has sand in it. Okay, clay soil, it has clay in it. Then we discussed about the loamy soil, which has loam in it. Loam means it has clay as well as silt in it. So clay, humus, together they are known as the silt. Okay? So these are the different types of soil which we discussed on that day. And now I'm going to discuss about what properties do soil possess. For that,
we have seen some of the properties in our previous classes, like in when you were in class 6th, we have soil chapter there also. So we have already studied about some of the properties of soil, theek hai, and then we discussed about the properties of soil. So now I'm going to move on to the next topic, that is properties of soil. What properties are present in the soil? Okay, so if we look into the properties of soil, we can find out that one activity is being given over here as activity number 9.3. We'll discuss this first, and what is given after that we'll be discussing, we'll be giving our views, and then you will be able to understand what properties we are talking about. So as activity number 9.3 says, collect the soil samples, that could be clay, loamy or sandy soil. Take a fistful of soil from one of the samples. Remove any pebbles, rocks or grass blades from it. Now add water drop by drop and knead the soil. Take care. Add just enough water so that a ball can be made from it, but at the same time it should not be sticky. Try to make a ball from this soil. Take care. On a flat surface, roll this ball into a cylinder. Try to make a ring out of the cylinder. Repeat this activity with the other samples also. Does the extent to which the soil can be shaped indicate its types? So we take three types of soil, that is sandy soil, then clay soil and loamy soil. Okay, now what we have to do, we have to add some water in it, and once we are adding water to it, we have to see whether the different shapes could be made or not. So if we see that the shapes of cylinder or ball could be made or not, ठीक है, इसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पर जो भी टाइप के सॉइल्स प्रेजेंट है उससे हम ये दो शेप्स बनाएंगे, बॉल एंड सिलेंडर. सो वी कैन फाइंड आउट इज देर एनी रिलेशनशिप ऑफ दीज टाइप्स ऑफ सॉइल विद द शेप्स विच आर बीइंग मेड. Because children, we are taking the water in the consideration, and you know that if water is more, then the shapes could not be formed. Now if we take equal amount of water, or we can say that we have to just wet the soil and then we have to make the shapes, we will find out that what would be your observation, and is there any relationship between the watering, the shape making, and the to extent to till which you can make that cylinder or ball, kya wo soil types ko describe karne mein kuch help karti hai, is it going to help? So we can see that the shape which we are giving to the soil is related with the soil type. कैसे relate कर रहा है, let us see. जब आप sandy soil में water add कर रहे हैं and you try to make a ball, you will find out that you are not able to make the shapes, as you know that water is coming out from that soil. ठीक है, सैंडी सॉइल में वाटर बिल्कुल भी नहीं रुकेगा, और उसके वजह से क्या होगा कि जो शेप्स था वो नहीं बन पाता है. ठीक है, शेप्स नहीं बन पाएगा. देन विल टेक क्ले सॉइल. नाउ इन क्ले सॉइल वी कैन फाइंड, वी विल ऐड द अमाउंट ऑफ वाटर एंड वी विल बी सीइंग दैट जो भी वाटर हम ऐड करते हैं, ये वाटर हमेशा you said see it's written that you have to knead that soil. ठीक है, आप उसको बिल्कुल जैसे knead करते हैं, फ्लावर को knead करते हैं, सेम उसी तरह से हम इसे भी knead कर देंगे, और उसके बाद हम उसकी shapes बना के देखते हैं, different different shapes. तो clay soil से बहुत अच्छे shapes बनते हैं. ठीक है, we'll find that clay soil is helping us in making the different shapes, which is good in its quality, it could be good in its shape. ठीक है, तो जब अच्छा शेप बन जाएगा, किसी भी तरीके का शेप हम बना सकते हैं, कोई भी रिंग बना सकते हैं, इसमें दिया हुआ रिंग बना करके देखना, आपको सिलेंड्रिकल बना के देखना है, और उसके बाद फिर
आपको बॉल बना के देखना है। तो इसमें से कोई भी शेप नहीं बन पा रहा था सैंडी सॉइल में, बल्कि सारे शेप्स बन जाएंगे क्ले सॉइल में। सो इट इज हेल्पफुल इन मेकिंग अ गुड शेप इन सैंडी सॉइल। ओके, नाउ वी टॉक अबाउट लोमी सॉइल। वी कैन सी दैट यहां पर बॉल बन जाएगी, सिलेंडर भी बन जा रहा है, ठीक है, बट रिंग नहीं बन पा रही है। वी कैन सी दैट रिंग इज नॉट बीइंग मेड। सो वी कैन सी, वी कैन कंपेयर द शेप्स व्हिच आर बीइंग मेड एंड वी कैन फाइंड आउट दैट ये जो शेप्स बन रहे हैं सबसे ज्यादा अच्छे तरीके से किस में बनते हैं, क्ले सॉइल में। सो क्ले सॉइल को हम बेस्ट सॉइल मानते हैं फॉर मेकिंग डिफरेंट शेप्स। और ये ऐसा पॉसिबल क्यों नहीं है, और इसीलिए हम लोग पॉट्स, टॉयज, ठीक है, दिया, इन सब से ही बनाते हैं। अर्थन पॉट्स बनाते हैं हम, और स्टैच्यूज बनाने के काम में आती है, ठीक है। स्टैच्यूज आर ऑल्सो बीइंग मेड विद दिस क्ले सॉइल, ठीक है। तो क्ले सॉइल इज हैविंग, इट इज सो सॉफ्ट इन इट्स नेचर, इट इज हैविंग वेरी फाइन पार्टिकल्स ऑफ क्ले। अगर आप इन तीनों पार्टिकल्स को कंपेयर भी करते हैं तो सैंड के सबसे बड़े पार्टिकल्स होते हैं, हम लोगों ने डिस्कस कर दिया है यस्टरडे। सो सैंडी सॉइल के सबसे बड़े पार्टिकल्स हैं, क्ले सॉइल के सबसे छोटे पार्टिकल्स हैं, और लोमी सॉइल के उससे थोड़े मतलब इंटरमीडिएट पार्टिकल्स हैं, ठीक है। तो इसके वजह से क्या हो रहा है यहां पर कि एक जो भी सॉइल हमारा बनेगा, जो भी स्टैच्यू बनेगा, वो बनता है डिफरेंट टाइप्स के, डिफरेंट शेप्स हमारे बन रहे किस सॉइल से, क्ले सॉइल से। सो क्ले सॉइल इज गुड फॉर मेकिंग पॉट्स, टॉयज एंड स्टैच्यूज बिकॉज इट्स पार्टिकल्स आर वेरी फाइन इन इट्स शेप, इन इट्स फाइन इन इट्स टेक्सचर, विच आर हेल्पफुल इन मेकिंग द डिफरेंट इजी शेप्स कुड बी मेड। Now, with this, we have to study about now what properties were involved while doing this activity. We have added water, remember. We have added water to make a proper kneaded soil. And after kneading it, we were making the shapes. So, shapes were made according to the water which we added and according to the water which retained in the soil. जिस सॉइल में से वाटर बिल्कुल भी नहीं रुक पाया, बाहर चला गया था वाटर, तो इसके इसमें से एक भी शेप नहीं बन पाया। जिसमें वाटर कुछ देर के लिए रुक सकता था वहां पर कुछ शेप्स बने, बट सारे शेप्स पॉसिबल नहीं थे। और जिस वाटर, जिस भी क्ले, इस क्ले सॉइल में सबसे ज्यादा वाटर प्रेजेंट था, जिसकी वजह से आराम से आप कोई भी शेप बना सकते थे और उसके पार्टिकल्स आपस में जुड़ गए, पार्टिकल्स आपस में स्टिक कर गए, इसीलिए पॉसिबल हुआ कि आप डिफरेंट टाइप्स के शेप्स बना सकें। नाउ बेस्ड अपॉन द ऑब्जर्वेशन विच वी डिस्कस राइट नाउ, वी कैन फाइंड आउट द प्रॉपर्टीज ऑफ सॉइल। सो व्हाट प्रॉपर्टीज ऑफ सॉइल, वी कैन सी यू हैव लिस्टेड सम ऑफ द यूजेस ऑफ सॉइल। लेट अस परफॉर्म सम एक्टिविटी टू परफॉर्म टू फाइंड आउट द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द सॉइल। द फर्स्ट इज परकुलेशन रेट ऑफ वाटर इन सॉइल। सो पहला जो प्रॉपर्टी हमें डिस्कस करना है यहां पर वो है परकुलेशन रेट, प्रॉपर्टी ऑफ परकुलेशन। परकुलेशन ऑफ वाटर, ठीक है, परकुलेशन ऑफ वाटर, ये पहली प्रॉपर्टी हमें डिस्कस करनी है। परकुलेशन का मतलब क्या होता है? परकुलेशन का मतलब है वाटर कितना दूर तक पार्टिकल्स के बीच में से जा सकता है, ठीक है। दो पार्टिकल्स हैं, उसके बीच में से अगर वाटर जा रहा है, सो दिस इज नोन एज परकुलेशन। सो वी हैव पार्टिकल्स, नंबर ऑफ पार्टिकल्स आर देयर, सो दिस इज गेटिंग परकुलेटेड। वाटर इज मूविंग इन बिटवीन द पार्टिकल्स, ठीक है, वाटर इज मूविंग इन बिटवीन द पार्टिकल्स। ये हो गया इसका सिंपल डेफिनेशन परकुलेशन का। Now let us see what is given here in your book. Bujho and Paheli mark two different squares of 50 centimeters into 50 centimeters each. ठीक है, ऐसे दो patches बना लिए हमने 50 centimeters और 50 centimeters के, ठीक है, एक बुजो ने बनाया, एक पहेली ने बनाया।
one on the floor of the house and other on the kaccha unpaved road. ठीक है, एक बना हाउस के अंदर और एक बना गार्डन में. ठीक है, एक था पक्का फ्लोर, दूसरा था कच्चा फ्लोर. ओके, दे फिल्ड टू बॉटल्स ऑफ द सेम साइज विद वाटर एंड दे एम्प्टी द वाटर फ्रॉम द बॉटल ऑन ईच एट द सेम टाइम इन टू स्क्वायर्स. अब क्या करें, दो बॉटल पानी लिया, बराबर की बॉटल थी, 1 लीटर ऑफ वाटर मान लेते हैं, दो बॉटल्स थी 1-1 लीटर की. दो बॉटल पानी इस वाले फ्लोर पे डाला, दो बॉटल पानी इस फ्लोर पर दूसरे वाले ने डाल दिया. ठीक है, नाउ वी हैव दे हैव ऑब्जर्व समथिंग. क्या ऑब्जर्व किया, जो फ्लोर्स थे डिफरेंट टाइप्स के थे, ये जो फ्लोर इनमें बहुत एक टाइप का प्रॉपर्टी दिखाई दिया है, वो था कि जो भी वाटर प्रेजेंट था वो वाटर इस सॉइल पर फैल गया, लेकिन एकदम भी एब्जॉर्ब नहीं हुआ, पूरा वाटर फैला रहा. और फिर उसके बाद वाटर जो कच्चा फ्लोर पर था, वो कच्चा फ्लोर का वाटर सारा एब्जॉर्ब हो गया. कुछ देर बाद वाटर कहाँ गया, वाटर वॉज नॉट गेटिंग परकोलेटेड इन दिस पक्का फ्लोर वेयर एज वॉट परकोलेटेड इन द गार्डन सॉइल. The soils were loose, having the loose particles, as I have just now drawn after just 2-3 minutes before. We have seen that particles के बीच में space होती है, उस space में से water अगर चल के चला जाता है कहीं दूसरे जगह पर, एक जगह से दूसरे जगह में travel कर जा रहा है, so this is known as the percolation rate. ठीक है, this is known as percolation rate. Now they observed that the water on the floor flowed down but not absorbed in the pakka floor. So here water was not absorbed. Water ran down but it was not absorbed. But here it was absorbed. It was absorbed. ठीक है, it was absorbed. They emptied the bottle at the same time the two squares and observed that the water on the floor flowed down but not was absorbed. But on the kaccha road, on the other hand, the water was absorbed. तो यही observation थी यहाँ पर कि जो पक्का floor था वहाँ पर water absorbed नहीं हुआ, whereas in the garden soil the water was absorbed. Now let us perform the activity to understand this. So what do you have to do? You have to see as activity number 9.4. For this activity, divide yourself into 3 teams. Name it as A, B, and C. You find out how fast the water passes down the soil. You will need a hollow cylinder of pipe. Ensure that each teams are having the pipes of same diameter. Some suggestions for obtaining the pipe is given below. They are as below. First is, if possible, get a small tin can and cut off its bottom, or you can take PVC pipes approximately 5 centimeters. 5 centimeter is available. You have to cut it into 20 centimeter long piece and use them. ठीक है, अब आपको करना क्या है यहाँ पर, either you take the pipes. एक ये observation की, अब इसी observation के साथ हमें एक activity करनी है. क्या है वो activity? उस activity के लिए आपको एक छोटा सा पाइप चाहिए दोनों साइड से जिसमें स्पेस हो. ठीक है, सिलेंडर एक ले लीजिए, कोई भी पाइप हो सकता है, वो पीवीसी का पाइप हो सकता है. ठीक है, या फिर आपके घर में कोई टिन कैन पड़ा हो जिसका बॉटम आपको खाली करना है, मतलब दोनों साइड वो हॉलो होना चाहिए. ठीक है, अब आप इसमें इसको आप एक फ्लोर पर रखिए. यू हैव टू चूज द सॉइल सैंपल, टेक 3 सॉइल सैंपल्स. ठीक है, नाउ at the place where you collected the soil, place the pipe of about 2 centimeters deep in the ground. Pour 200 ml of water in the pipe slowly for measurement. 200 ml of water, you can use any empty 200 ml water bottle. Note the time you started pouring the water and when all the water got percolated in the pipes and the pipe becomes empty. Note the time again. Be careful that you have to let the water, do not let the water to spill down or run outside the pipe while pouring.
collect the rate of pulmonary percolation by using the formula. ठीक है, तो ये बहुत सिंपल सी एक्टिविटी है. आपने सॉइल सैंपल्स लिए हुए हैं, सैंडी सॉइल का एक सैंपल ले लीजिए, एक ले लीजिए क्ले सॉइल का सैंपल, और एक ले लीजिए लोबी सॉइल का. ठीक है, तीन सॉइल सैंपल्स हमने लेंगे. इस जो ये पाइप हमने यहां रखा है, इस पाइप को हमें 2 सेंटीमीटर तक सॉइल के अंदर दबा देना है. ठीक है, ताकि जो भी वाटर रहे वो बाहर ना निकले. सिमिलरली हियर वी विल कवर, सिमिलरली हियर वी आर गोइंग टू कवर. अब ऊपर से ये पाइप खुला हुआ है, यहां पर आपको 2 लीटर्स ऑफ वाटर डालना है, 200 ml ऑफ वाटर डालना है, सब में अलग अलग तीनों में, 200 ml इसमें, 200 ml सेकेंड वाले में, 200 ml थर्ड वाले में. लेट अस नेम इट एज ए बी एंड सी, एंड यू हैव टू नोट द टाइम व्हेन यू हैव फिल्ड द बॉटल, एम्प्टीड द बॉटल इनसाइड इट. ठीक है, 200 ml हो सकता पूरी आ जाएगी वैसे तो पूरी एक बार में ही. अगर आपने देखा कि आपने एक्सपेरिमेंट किया, कितने समय किया और कितना समय लिया इसमें पूरा अब्सॉर्ब होने के लिए और ये दोबारा से पाइप खाली हो जाए. अच्छा, 2 सेंटीमीटर्स हमने ये जो डीप इस वाटर को, इस पाइप को हमने सॉइल के अंदर क्यों रखा है? वी हैव बरिड दिस पाइप इनसाइड द सॉइल ऑफ अबाउट 2 सेंटीमीटर्स डीप बिकॉज सो दैट देर इज नो स्पिलिंग ऑफ वाटर व्हेन वी आर पोरिंग इट इनसाइड द पाइप. ठीक है, व्हेन वी आर पोरिंग इट, तो यहां पे क्या होगा कि जो सॉइल सैंपल है इसमें अगर आप डाल देते हैं पानी, तो ये पानी में से ये पानी कहीं और स्पिल नहीं हो, ये पानी यहीं पर रह जाए. और सिमिलरली क्ले सॉइल और सैंडी सॉइल, लोमी सॉइल में से भी ये जो वाटर है वो बाहर नहीं निकलना चाहिए. इसलिए आपको अच्छे से इन कैंस को, इन पाइप्स को आपको बिल्कुल अच्छे से डीपली फिक्स कर देना है सॉइल के सैंपल के अंदर, ताकि कोई भी वाटर लीक आउट ना हो. फाइन, अब क्या करेंगे हम? यहाँ पे हमने टाइम नोट डाउन कर लिया है कि तीनों ही सैंपल में हमने कितने बजे पानी भरा और कितना समय लिया है इस वाटर ने पूरा अब्सॉर्ब होने में, अब्सॉर्ब हुआ भी कि नहीं हुआ, या फिर जो भी यहाँ पर जो भी ऑब्जर्वेशन आपको मिलेगी. ठीक है, तो अगर अब्सॉर्ब हो गया तो कितने समय बाद अब्सॉर्ब हुआ, अगर अब्सॉर्ब नहीं हुआ तो कितना समय, सेम टाइम अगर आपने लिया है तो देखो कितना कितना अब्सॉर्ब हो रहा है तीनों में. ओके, सो यू कैन फाइंड आउट द रेट ऑफ परकुलेशन. अब ये होता है परकुलेशन, क्या होता है यहाँ पर परकुलेशन? जहां पर वाटर अब्सॉर्ब हो जा रहा है जिस सॉइल सैंपल में, वो क्यों अब्सॉर्ब हो रहा है? क्योंकि सॉइल के पार्टिकल्स है. ठीक है, सॉइल पार्टिकल्स है, आपने देखा कि इन सबके बीच में स्पेसेस है. आपने जैसे वाटर पोर किया, इन पार्टिकल्स के बीच में से स्टार्टेड रनिंग. ठीक है, वाटर स्टार्टेड रनिंग. नाउ इफ द वाटर स्टार्टेड रनिंग इन बिटवीन द पार्टिकल्स, दिस इज सेड टू बी एज परकुलेशन. दिस इज सेड टू बी एज परकुलेशन. ठीक है, अब कितने समय में ये परकुलेशन हो रहा है इसको हम बोलते हैं परकुलेशन रेट. परकुलेशन रेट और रेट ऑफ परकुलेशन दोनों एक ही चीज है. रेट एट विच परकुलेशन इज टेकिंग प्लेस, रेट का मतलब कितने समय में पूरा का पूरा वाटर ये परकुलेट कर करके जमीन के अंदर चला जा रहा है. सो परकुलेशन रेट इज बीन कैलकुलेटेड बाय अ फॉर्मूला विच इज एज फॉलोज. इट इज लाइक परकुलेशन रेट इज इक्वल टू अमाउंट ऑफ वॉटर इन मिलीलीटर, अमाउंट ऑफ वॉटर in ml divided by percolation time. Percolation time, ठीक है, seconds में, ये minutes में हो सकता है, seconds में हो सकता है, इसको ml में लिया तो इसको भी हम minutes में कर देते हैं. ठीक है,
percolation rate. Percolation rate means it is the rate fast है, slow है, very slow है. तो क्या रेट मिलेगा, कितने रेट से ये percolation हो रहा है. Percolation का मतलब है water कितनी जल्दी absorb हो रहा है किसी भी soil sample में. Okay, for sandy soil percolation rate would be very high. वाटर बहुत तेजी से अब्सॉर्ब हो गया, तुरंत अब्सॉर्ब होकर के अंदर चला जाएगा. क्ले सॉइल का परकोलेशन रेट वेरी लो है, वेरी वेरी लो, इट्स वेरी लो. वेयर एज इन द लोमी सॉइल इट इज मीडियम, इट इज मॉडरेट. मतलब ना तो बहुत तेजी से परकोलेट कर रहा है, ना बहुत स्लोली परकोलेट कर रहा है, बट परकोलेशन रेट मीन्स इट इज द अमाउंट ऑफ वाटर. यानी यहाँ पर 200 ml लिया हमने, 200 ml लिया था, ठीक है, जिसमें से मान लेते हैं अगर सैंडी सॉइल में हमने 200 ml वाटर डाला था, 200 डिवाइडेड बाय 5 मिनट लगा, सो इट इज 5 मिनट्स फॉर सैंडी सॉइल. ठीक है, इसमें क्या हो जाएगा, 5 × 4 = 20, 40 ml पर मिनट की स्पीड से सॉइल में परकोलेशन हो रहा है. ठीक है, सैंडी सॉइल में. अगर मान लेते हैं क्ले सॉइल में 15 मिनट्स लग गए, या फिर सेफर से 15 मिनट्स लग गए, तो 200 ml डिवाइडेड बाय 20 मिनट्स अगर लगते हैं मान लो, तो कितना हो जाएगा ये, 10 ml पर मिनट इन क्ले सॉइल. And what about loamy soil? Loamy soil में अगर 10 minutes लगे, 20 ml per minute. ठीक है, तो आपने देखा कि percolation rate के लिए हमें क्या करना होता है, water, जितना ml water हमें use करना है वो divided by time in minutes. तो सबसे ज्यादा टाइम लेने वाली जो भी सॉइल सैंपल थी वो थी क्ले सॉइल, जिसमें वाटर ज्यादा परकोलेट नहीं हुआ. वाटर वॉज नॉट परकोलेटेड एट ऑल, और वेरी लिटिल वाटर वॉज परकोलेटेड फ्रॉम द सॉइल ऑफ द क्ले पार्टिकल्स. क्यों ऐसा हुआ, क्योंकि क्ले पार्टिकल्स बहुत छोटे होते, दे क्लिंग टूगेदर. ओके, दे क्लिंग टूगेदर. तो परकोलेशन रेट सबसे हाईएस्ट किस में है, सैंडी सॉइल में है परकोलेशन रेट सबसे हाईएस्ट, वेयर एज इट्स वेरी लो इन द क्ले सॉइल एंड इट इज इन मॉडरेट कंडीशन इन द लोमी सॉइल. क्योंकि जो भी सॉइल के पार्टिकल्स हैं सैंडी सॉइल के बहुत दूर दूर थे, जिसके बीच में से पानी बहुत तेजी से चला गया, ये होता है परकोलेशन रेट. ठीक है, वेराज इन क्ले सॉइल पार्टिकल्स बहुत पास पास थे, छोटे पार्टिकल्स थे जो कि बहुत आपस में क्लिंग थे, तो स्पेस उतनी नहीं थी. सो इट टुक लॉट्स ऑफ टाइम और इवन वाटर आपको यहाँ पर लास्ट तक दिखाई पड़ेगा. लोमी सॉइल की क्या कंडीशन है, लोमी सॉइल में कुछ वाटर हल्का सा यहाँ प्रेजेंट होगा या उस सॉइल में एब्जॉर्ब तो होगा, बट इट टेक्स लिटिल बिट ऑफ स्लोअर टाइम. ठीक है, यहां पर जो टाइम क्ले सॉइल से ज्यादा टाइम ले जल्दी हो जाएगा, और सैंडी सॉइल से थोड़ा लेट में पानी एब्सॉर्ब होगा पूरा, जो आप क्ले सॉइल जो आप लोमी सॉइल में यूज करेंगे फॉर परकोलेशन. ठीक है, सो यू कैन कैलकुलेट, वी कैन कंपेयर द फाइंडिंग्स विद अदर सॉइल सैंपल्स एंड वी कैन पुट एन इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ परकोलेशन. ठीक है, सो वी कैन फाइंड आउट दैट व्हाट ऑब्जर्वेशन डू वी हैव. We can have the observation like sandy soil is having highest percolation rate. ऐसे भी आप देख सकते हैं जिसमें सबसे कम टाइम लग रहा है परकोलेट होने में वाटर, उसका सबसे हाईएस्ट परकोलेशन रेट होगा. ठीक है, सिमिलरली फॉर लोमी सॉइल For loamy soil, we will be having high percolation rate.
ठीक है, बहुत मॉडरेट रेट है, ना तो बहुत तेज ना तो बहुत स्लो। और क्ले सॉइल का क्या होगा, इसमें परकोलेशन रेट बहुत लो है। लो परकोलेशन रेट है, ठीक है, क्योंकि इसके पार्टिकल्स मैंने कहा ना आपस में बहुत चिपके हुए होंगे, तो स्पेस बिल्कुल नहीं होगी, तो परकोलेशन नहीं हो पाएगा। अगर मैं थोड़ा बड़ा बड़ा ड्रॉ करूँ इसको, तो पार्टिकल्स इस तरह से क्लीन रहते हैं, तो पानी ऊपर के लेयर में रह जाता है। लोबी सॉइल के पार्टिकल्स थोड़ा दूर दूर रहेंगे, तो जिसमें से परकोलेशन हो सकता है। वेराज सैंडी सॉइल के पार्टिकल्स में स्पेस सबसे ज्यादा रहेगी, तो जिसमें पार्टिकल्स का वाटर के बीच में से वाटर आराम से परकोलेट हो जाएगा, एंड यू कैन इजिली सी द परकोलेशन रेट्स, एंड यू कैन कंपेयर इन इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग वाटर एज वेल। ओके, सो चिल्ड्रन, दिस वॉज ऑल अबाउट टूडेज वीडियो, वेयर वी सॉ अबाउट द प्रॉपर्टी ऑफ सॉइल, इन विच वी डिस्कस्ड अबाउट द परकोलेशन रेट इन टूडेज क्लास। आई विल बी डिस्कसिंग मोर अबाउट द मोर प्रॉपर्टीज लाइक the absorption rate and some more properties are also there like moisture content present in the soil in the next class. So that's all for today's video. I will be meeting you all in the next class with the next topics to be discussed.